तो हेलो दोस्तों, कुल्लू चैनल में स्वागत है। तो आज ऐसे फिलिप्स का वीडियो आया हुआ है। तो इसका फॉल्ट ये था कि ऐसे तो ऐसे तो ये तो नहीं बज रहा है, ठीक है। तो इससे जो मोटा मोटी लगता है तो ये लीक होकर इसके अंदर तो इसके एसिड पानी है और सारा हो गया था, ठीक है। तो हमने अच्छे से वॉश किया है ऐसे थे। और इसी मदरबोर्ड एक सेट है, इसमें न सेट आई क्या है। और ये वॉल्यूम कंट्रोल एक सेट है, ये एडजस्ट करने के लिए जो सेंटर होता है। और ये इसमें हम थोड़े केरोसिन डाल दिया है, ठीक है। और इसे थिनर से अच्छे से वॉश कर लेना है, ठीक है। देख सकते हैं हम कर लिया है। तो पहले हम स्पीकर का चेक किया है तो नहीं बजाता है। हमने समझा कि स्पीकर ख़राब हो गया, तो स्पीकर तो सही है, ठीक है। तो देख सकते हैं किस तरह सा है। देख सकते हैं फिलिप्स का दो बैटरी पड़ता है 3 वोल्ट से चलते हैं। इसके 5 स्विच है, देख सकते हैं। देख सकते हैं इसमें आइस लगा हुआ है। इसका कॉल देख सकते हैं। तो फिर चलिए ये टेस्ट करते हैं, ठीक है। देख सकते हैं बग गया है कंटेनर। तो इसलिए हमने 3.7 वोल्ट से चेक किया है, ठीक। तो आज के लिए इतना, मिलते नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। तब तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है।